नमस्कार दोस्तों, स्वागत है पढ़ ले इंडिया पे। आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं सूचना सहायक भर्ती के बारे में। तो अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि बताया था कि राजस्थान सरकार ने सूचना सहायक और एलडीसी के पदों पर मंजूरी दी है और शीघ्र ही भर्ती आने वाली है। तो उसी वीडियो पे आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी हमें दीजिए। तो इसमें आपको मैं पूरी जानकारी देने वाला हूँ। जैसे इन टॉपिक्स के ऊपर अपन सिलेबस देखेंगे इस भर्ती का डिटेल में, एलिजिबिलिटी, एग्ज़ाम का पैटर्न कैसे होता है, पेपर्स, कट ऑफ क्या रही थी पिछली बार, सैलरी क्या होती है, टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा और आप इसको कैसे क्रैक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में अपन इसी की बात करने वाले हैं। आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर से पूरा देखना है सारी जानकारी के लिए। अगर फिर भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट कर देना, मैं उसको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। राजस्थान में दोस्तों आईए की भर्ती जो है वो आरएसएसबी बोर्ड करवाता है और आरएसएसबी बोर्ड को इस भर्ती की अभ्यर्थना जो है वो डीओआईटीसी विभाग देता है। और जब भर्ती पूरी हो जाती है तो इनको फिर कैंडिडेट मिलते हैं डीओआईटीसी को, और ये सभी विभाग जो भी राजस्थान के अंदर हैं जिनमें आईए वर्क करते हैं उनमें लगाते हैं। लेकिन जो विद्युत विभाग है वो अपनी खुद करवाता है भर्ती, मतलब इनके आईए के लिए। तो उसकी भी अपन वीडियो में लास्ट में बात करेंगे, तो आपको दोनों देखना है। यहाँ पे दोस्तों जो लास्ट ईयर आईए की वैकेंसी हुई है उसी के संदर्भ में अपन बात करने वाले हैं, और इस बार भी इसी पैटर्न पे ये एग्ज़ाम होगा। दोस्तों जिसको भी पीडीएफ डाउनलोड करना है, इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पे मैंने नीचे एक टेबल दे रखी है, उसमें सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए हुए हैं जो आरएसएसबी बोर्ड द्वारा 2018 के अंदर जो सूचना सहायक की भर्ती हुई थी उसकी संपूर्ण जानकारी यहाँ पे मैंने दी है। जैसे उस समय का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ पे ग्रीन कलर का जो लिंक दिया गया है इससे डाउनलोड कर सकते हैं। सिलेबस जो था वो डाउनलोड कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं, आंसर की कर सकते हैं, सैलरी इतनी थी। कट ऑफ जो है इसमें आपको पता है 2 फेज होते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था और आगे अपन बात करने वाले हैं डिटेल में। तो यहाँ से आप फाइनल कट ऑफ डाउनलोड कर सकते हैं जो टाइपिंग के बाद गई थी, और यहाँ पे जो पेपर होने के बाद टाइपिंग के लिए कट ऑफ गई थी वो यहाँ पे दी हुई है। और साथ ही साथ जो टाइपिंग के इंस्ट्रक्शंस हैं उनको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपन एक एक चीज़ देखने वाले हैं, सभी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, कौन इसको अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले अपन चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होगी वो देखेंगे। तो ये 2018 सूचना सहायक भर्ती का नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है। इसमें अपन सभी महत्वपूर्ण चीज़ें देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं नंबर ऑफ पोस्ट जो 2018 के अंदर थी, वो थी आपकी 1302 नॉन टीएसपी और टीएसपी एरिया दोनों मिला के, जिसमें से आपके नॉन टीएसपी एरिया की 1165 पोस्ट थी और साथ ही साथ आपके टीएसपी एरिया है वो 137 थी। और इस बार जो है वो अभी तक सरकार से 294 पोस्ट की स्वीकृति मिल चुकी है। अगर ये भर्ती लेट होती है तो हो सकता है कुछ पद और बढ़ाए जाए, लेकिन अभी तक जो है 294 की स्वीकृति मिल चुकी है। अब दोस्तों बात करते हैं सैलरी की, जो यहाँ पे 6 नंबर पॉइंट पे लिखा हुआ है वेतनमान। राज्य सरकार द्वारा 7वें वेतनमान के अनुसार सूचना सहायक के पद के लिए जो है आपके मैट्रिक्स लेवल 8 मतलब L8 की सैलरी आपको मिलेगी यहाँ पे 7वें वेतन आयोग के हिसाब से, जिसमें कि आपकी मिनिमम सैलरी जो है 26,300 रहने वाली है। और जो आपको पता होगा राजस्थान के अंदर 2 साल का जो है प्रोबेशन पीरियड होता है, उसमें जो है राज्य सरकार के अनुसार दे होगा जो आपका सैलरी है वो। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपन इसकी एलिजिबिलिटी की, मतलब पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता आपके पास क्या होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए। तो इसको आप ध्यान से देखें क्योंकि पिछले वीडियो में इसी के सबसे ज़्यादा डाउट आए थे कि क्वालिफिकेशन क्या है इसके अंदर। तो उस समय जो नोटिफिकेशन आया था उस समय ये था कि आवेदन करने की अंतिम तिथि, मतलब जो फॉर्म अप्लाई करते हैं उस डेट तक आपके पास आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए थी। ये जो भी इसमें दिए हुए हैं क्वालिफिकेशन वो कंप्लीट होनी चाहिए थी। लेकिन उसके थोड़े समय बाद एक संशोधित विज्ञापन आया था जिसमें लिखा हुआ था कि जो भी अपीयरिंग के अंदर है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते उनके पास जो जब टाइपिंग होगी इसके अंदर, इसके जो एग्ज़ाम होता है उसमें सेकंड फेज टाइपिंग होती है, तब तक आपके पास ये जो क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। मतलब जो अपीयरिंग में है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन टाइपिंग से पहले पहले उनके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। आई थिंक आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं अपन, तो इसको आप मत मानिए ये उस समय का नोटिफिकेशन था, बाद में संशोधित हो गया था। अब अपन बात करते हैं, देखिए पहले पॉइंट में लिखा हुआ है कि आपके पास एक डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर के अंदर ही। सबसे पहले शॉर्ट में बता देता हूँ आपके पास देखिए या तो डिग्री या डिप्लोमा आपके पास कंप्यूटर के अंदर ही हो, मतलब ग्रेजुएशन आपने कंप्यूटर में ही की हो या तो, और यह है आपके पास कंप्यूटर अगर आपके ग्रेजुएशन नहीं है तो आपके ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में की हुई हो, साथ में आपके पास एक डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर के अंदर किया हुआ। और वो ऐसे नहीं कि RSCIT होना चाहिए, आपके पास हाई लेवल का डिप्लोमा होना चाहिए, O लेवल का, या फिर कोई सा भी PGDCA वगैरह जो होते हैं।
तो इसमें अपन एक एक पॉइंट फिर भी देख लेते हैं। पहले पॉइंट में आपका दिया हुआ है कि आपके पास स्नातक या उच्चतर डिग्री उसके समतुल्य इन सभी स्ट्रीम के अंदर आपके पास होनी चाहिए, जैसे कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, कंप्यूटर एप्लीकेशन, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं, और या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, और सूचना प्रौद्योगिकी मतलब जो IT वाले हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इन सभी स्ट्रीम के जो है BTech या फिर MTech आपके पास हो तो अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा है दोस्तों, आपको सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी पॉलिटेक्निक संस्थान से कंप्यूटर एप्लीकेशन के अंदर आपका पोस्ट पॉलिटेक्निक डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर कंप्यूटर विज्ञान और अभियांत्रिकी में, मतलब इन स्ट्रीम के अंदर आपके पास 3 वर्षीय डिप्लोमा हो। मतलब इसके अंदर BCA वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास 3 साल का डिप्लोमा होता है। नेक्स्ट आपके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय स्नातक। अब मैंने देखिए ये तो हो गया कंप्यूटर के अंदर डिग्री या डिप्लोमा हो आपके पास, या फिर अगर नहीं है तो ग्रेजुएशन के साथ ही आपके पास कंप्यूटर का दूसरा डिप्लोमा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे स्नातक तो आपके पास होनी चाहिए, और साथ में भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्थान से कंप्यूटर विज्ञान मतलब कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर एप्लीकेशन और या फिर IT के अंदर डिप्लोमा होना चाहिए। नेक्स्ट आपके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक, मतलब आप देखिए ये तो हो गया डिग्री डिप्लोमा। उसके बाद आपके पास आ रहे हैं स्नातक के साथ में आपके पास कुछ डिप्लोमा हो कंप्यूटर का। तो ये फोर्थ में भी यही है, किसी विश्वविद्यालय से स्नातक आपके पास होनी चाहिए, और उसी के साथ में आपके पास जो ये इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग है भारत का, और राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जो है उस, या फिर DOEC है आपका, उससे आपके पास O लेवल का या फिर हाई लेवल का आपके पास सर्टिफिकेट हो कंप्यूटर का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट आपके भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विद्यालय से स्नातक, मतलब स्नातक आपके पास ग्रेजुएशन, और साथ में व्यावसायिक प्रशिक्षण स्कीम की राष्ट्रीय, मतलब जो आपके PGDCA या फिर कोपा या फिर DPCS का जो होता है वो आपके पास हो ग्रेजुएशन के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपके पास हिंदी और अंग्रेजी के अंदर 20 वर्ड पर मिनट, मतलब 20 शब्द प्रति मिनट की स्पीड आपके पास होनी चाहिए, दोनों लैंग्वेज के अंदर, हिंदी और इंग्लिश। ऐसे नहीं कि आप एक में करेंगे, दोनों में आपको वहाँ पर टाइपिंग करनी होगी। और लास्ट आपके पास हिंदी में कार्य करने का ज्ञान और राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो पिछली बार थी 21 से लेकर 35 साल तक की इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों राजस्थान में अब नियम चेंज हो चुके हैं, 40 साल तक के जो विद्यार्थी हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आई थिंक इस बार जो है एज लिमिट वो 21 साल से लेकर 40 साल रहने वाली है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपन सूचना सहायक के पदों पर भर्ती हेतु परीक्षा की स्कीम की, मतलब एग्ज़ाम पैटर्न की। इसमें दोस्तों आपके 2 फेज होते हैं, फेज़ 1 एंड फेज़ 2। फेज़ 1 में आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, जिसमें कि 100 नंबर का पेपर होगा, जिसमें आपको 150 प्रश्न पूछे जाते हैं, और समय आपका 3 घंटे का होता है। इसमें आपको सिलेबस के मैं शॉर्ट में बताता हूँ, डिटेल में बाद में बात भी करेंगे। आपकी इसमें रीजनिंग आती है, GK आता है, और कंप्यूटर का नॉलेज आता है। तो ये आपका डिटेल में सिलेबस बाद में बात करेंगे। जो भी दोस्तों फर्स्ट फेज़ में पास होता है उनको सेकंड फेज़ में जाना होता है। सेकंड फेज़ में कितने स्टूडेंट जाएंगे, तो जितनी पोस्ट होती है उसके 3 गुना विद्यार्थियों को सेकंड फेज़ में जाना होता है टाइपिंग के लिए। सेकंड फेज़ में आपके जो है हिंदी और इंग्लिश के अंदर दोनों में टाइपिंग होगी, और वो है 20 वर्ड पर मिनट, मैंने आपको ऊपर ही बताया था, और 15-15 मिनट जो है दोनों आपको टाइपिंग करनी है 20 वर्ड PM पर। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो आपका टाइपिंग टेस्ट है उसमें आपको कोई अंक नहीं दिया जाता, मतलब ओनली क्वालिफाइंग रहता है। जो आपकी मेरिट बनती है वो इन्हीं 100 नंबर से बनती है। अब दोस्तों अपन बात करते हैं सिलेबस की, तो इसको भी ध्यान से देखिएगा। लिखित परीक्षा का जो सिलेबस अपन देखने वाले हैं, यहाँ पे देखिए आपके फर्स्ट में दिया हुआ है प्रॉब्लम सॉल्विंग, डाटा इंटरप्रिटेशन, डाटा सफिशिएंसी, लॉजिकल रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी एंड एनालिटिकल रीजनिंग, और भारत और राजस्थान से संबंधित सामान्य ज्ञान तथा समसामयिक मामले, सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में मुख्य विकास। इसमें दोस्तों आपके मेनली रीजनिंग के टॉपिक्स दिए हुए हैं, साथ ही साथ आपके इंडिया एंड राजस्थान की GK है। दोस्तों इसमें ज़्यादातर आपके राजस्थान की ही पूछी जाती है, इंडिया की इतनी ज़्यादा नहीं आती है। और साथ ही साथ आपके करंट अफेयर्स और जो भी IT के फील्ड में जो भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उनके बारे में पूछा जाता है। अब बात करते हैं अपन कंप्यूटर के सिलेबस की, तो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, पॉइंटिंग डिवाइसेस, स्कैनर सहित ओवरव्यू ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम। नेक्स्ट आपके इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब OS से भी आपके क्वेश्चन आते हैं। वर्ड प्रोसेसिंग, मतलब जो आपका MS वर्ड है, MS एक्सेल, और साथ ही साथ MS पावर पॉइंट और MS एक्सेस जो डाटाबेस वाला होता है उसके भी क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, जिसमें आपके डिजिटल वर्सेज एनालॉग क्वेश्चंस आते हैं। नंबर सिस्टम, जिसमें आपके सभी नंबर सिस्टम्स हैं वो पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसमें जो दिया हुआ है डेसिमल, बाइनरी और हेक्साडेसिमल दिया हुआ है, ऑक्टल इसमें नहीं है।
इंट्रोडक्शन टू डाटा प्रोसेसिंग और कॉन्सेप्ट ऑफ फाइल्स एंड इट्स टाइप्स। नेक्स्ट आपके इंट्रोडक्शन ऑफ इंटरनेट टेक्नोलॉजी मतलब आईटी एंड प्रोटोकॉल्स के भी क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट आपके लेन मेन वेन सर्च सर्विसेज इंजन्स जो भी है, और इंट्रोडक्शन टू ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मैरिजिंग। नेक्स्ट आपका वर्ल्ड वाइड वेब ब्राउजर्स मतलब www ब्राउजर्स और वेब पब्लिशिंग, क्रिएशन एंड मेंटेनेंस ऑफ वेबसाइट, HTML इंटरएक्टिविटी टूल्स, मल्टीमीडिया एंड ग्राफिक्स, वॉइस मेल एंड विंडोज़ कॉन्फ़िगरेशन। नेक्स्ट आपके इंट्रोडक्शन टू ई कॉमर्स। तो लगभग सभी फील्ड्स के जो आपके बेसिक क्वेश्चंस आते हैं। आप एक बार पेपर भी देखिएगा 2018 का, अगर आपको उसके पहले का पेपर भी चाहिए जो 2013 के अंदर हुआ था DOIT के द्वारा, 2011 में भी हुआ था, अगर वो भी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको भी उसी वेबसाइट के अंदर लिंक आपको दे दूँगा। नेक्स्ट आपके सिक्योरिटी प्रोटेक्टिंग कंप्यूटर सिस्टम फ्रॉम वायरस एंड मॉलिशियस अटैक्स, इंट्रोडक्शन टू फायरवॉल्स एंड इट्स यूटिलिटी, बैकअप एंड रिस्टोरिंग डाटा, और लास्ट आपके एल्गोरिदम फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग, इंट्रोडक्शन टू सी लैंग्वेज। तो दोस्तों यहाँ पे के सी लैंग्वेज भी क्वेश्चन आते हैं। पिछली बार जो पेपर हुआ था उसमें कुछ ऐसे प्रोग्राम्स नहीं आए थे, बेसिक क्वेश्चन पूछ जाते हैं, लेकिन आप तैयारी पूरी कर लीजिएगा अगर वैकेंसी आती है तो। प्रिंसिपल्स एंड प्रोग्रामिंग टेक्निक्स, इंट्रोडक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, मतलब इसमें आपके उप्स के कॉन्सेप्ट भी पूछे जाते हैं, जो आपकी C++ है और या फिर जावा है, उसमें आपको बेसिक ही पूछा जाता है आई थिंक। नेक्स्ट आपके कॉन्सेप्ट इंट्रोडक्शन टू इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट एंड इट्स एडवांटेजेस। तो दोस्तों ये हो गया आपके फर्स्ट फेज जो है रिटन एग्जाम का सिलेबस। इसका PDF का लिंक भी नीचे दिया हुआ है उसी वेबसाइट में, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों जो आपके जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें देखिए केवल उन अभ्यर्थियों का कंप्यूटर मशीन पर हिंदी और अंग्रेजी में गति परीक्षण लिया जाएगा जो परीक्षा के भाग 1 में अहित हुए हैं, मतलब जो फर्स्ट पेज में जाएंगे और फर्स्ट पेज में पास होंगे उसके 3 गुना अभ्यर्थियों को, देखिए यहाँ पे 3 गुना को लिया जाएगा। दोस्तों मैंने बताया था कि इसका फरवरी में नोटिफिकेशन आया था भर्ती का, और उसके बाद देखिए मई के अंदर इसकी एग्ज़ाम डेट जो है वो जारी कर दी गई थी बोर्ड के द्वारा। दोस्तों 12 मई को इसका एग्ज़ाम हुआ था। अगर आपको पेपर का PDF और आंसर की देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और नीचे पिंड कमेंट के अंदर भी दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे मैं अलग से उसका वीडियो बना के डालूंगा हर एक क्वेश्चन के साथ आंसर का, इसमें मैं इंक्लूड नहीं कर सकता वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। दोस्तों फिर आपका जो फर्स्ट फेज हुआ था मतलब रिटन एग्ज़ाम, उसका जुलाई के महीने के अंदर रिजल्ट आ गया था, जिसमें कि 3 गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाता है। यहाँ पे सभी के रोल नंबर्स आते हैं लिस्ट में और नीचे उसके कट ऑफ दी जाती है, TSP और नॉन TSP दोनों एरिया की। तो यहाँ पे देखिए नॉन TSP एरिया की कट ऑफ अपन देख लेते हैं। लेकिन दोस्तों इस कट ऑफ में एक गड़बड़ हुई थी, क्योंकि जो एक पेपर का सीरियल था उसमें कुछ क्वेश्चंस को गलत मार्किंग दे दी गई थी। तो यहाँ पे ये गलत है कट ऑफ, फिर उसको सही किया गया क्वेश्चन को और फिर बाद में रिवाइज रिजल्ट आया है, उसको अपन देखते हैं। तो अगर आपको ये देखनी है देख लीजिए, वैसे ये ओरिजिनल कट ऑफ नहीं है, इससे थोड़ी कम हुई थी कट ऑफ, वो अपन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों फिर ये जो आपका रिवाइज रिजल्ट है संशोधित परीक्षा परिणाम, जो यहाँ पे लिखा हुआ भी देखिए सूचना सहायक भर्ती के अंदर जो जुलाई के अंदर रिजल्ट आया था, उसमें जो सेट संख्या E है मतलब पेपर का जो E नंबर का सीरियल नंबर है, उसमें कुछ त्रुटि रह गई थी और उसका फिर रिवाइज किया गया। तो ये आपकी कट ऑफ है फर्स्ट फेज की ओरिजिनल, जो पहले दिखाई थी उसमें कुछ गड़बड़ी हो गई थी इसलिए थोड़ी कम हो गई है। देखिए यहाँ पे जनरल मेल की जो है 66 नंबर गई है। तो देख लीजिए आप 100 नंबर का पेपर हुआ था आपका फर्स्ट, उसमें से जो भी 66 नंबर 66.90 मान लीजिए, उससे ज़्यादा अगर जनरल कैटेगरी में है तो वो टाइपिंग के लिए बैठ पाया था। फीमेल में 66 है जनरल के अंदर, विडो में 40 है और डाइवर्स में 43 है। ऐसे ही SC जनरल की यहाँ पे 59 है, 55 फीमेल की है, विडो नॉट अवेलेबल थी और डाइवर्स की यहाँ पे 37 है। उसी तरह से ST के अंदर देखिए जनरल के अंदर 50 नंबर गई है मात्र, फीमेल की 46 गई है। OBC के अंदर जनरल के अंदर 64 है मतलब जो मेल कैंडिडेट है, और फीमेल के अंदर 62 गई है। इसी के साथ MBC के अंदर 62 मेल और 56 फीमेल, और शहरिया में कोई कैंडिडेट नहीं आया था। और इसी के साथ यहाँ पे नॉन TSP एरिया की भी दी हुई है। फिर दोस्तों जो भी उसमें सेलेक्ट हुआ था उनकी 5/10/2018 मतलब 5 अक्टूबर को सुबह 9 बजे से लेकर सायंकाल 6 बजे के मध्य 4 पारियों के अंदर जो है टाइपिंग टेस्ट लिए गए थे। तो अब दोस्तों अपन बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के जो इंस्ट्रक्शंस है उनकी, और इन सभी के PDF जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और नीचे पिन कमेंट के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सामान्य दिशा निर्देश आप यहाँ पे पढ़ लीजिए पॉज करके, इनकी कोई ज़्यादा बात नहीं करते हैं।
अपन बात करने वाले हैं, देखिए आपको मैंने पहले बताया था हिंदी और इंग्लिश के अंदर आपके 15-15 मिनट का टाइपिंग होगा और आपको जो है 20 वर्ड पर मिनट की स्पीड रखनी है। देखिए दोस्तों, अहर्ता है तो दोनों भाषाओं में अलग अलग आपको टाइपिंग करनी है और 15-15 मिनट का करना है और दोनों परीक्षाओं में 5 मिनट का अंतराल रहेगा। दोस्तों जो मेन इंपॉर्टेंट है कि आपको किस फ़ॉन्ट के अंदर टाइपिंग करनी है हिंदी के अंदर, तो आपको देखिए यहाँ पे डेवलस 10 के अंदर टाइपिंग करनी है। इसके अंदर आपको ही प्रैक्टिस करनी है और ये कीबोर्ड का लेआउट यहाँ पे दिया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे आप जो भी अदर इंस्ट्रक्शन है वो आप पढ़ सकते हैं। वैसे ये जो चीज़ें हैं वो जिस एजेंसी को टाइपिंग के लिए देते हैं उन पे भी डिपेंड करता है। तो मोस्ट ऑफ द केसेस यही आपका रहने वाला है। फ़ॉन्ट टॉप तो यहाँ पे पूरा दिया हुआ है, देखिए किस तरह से आपके एरर काउंट होगी, यहाँ पे कैसे आपको इंटरफेस मिलेगा, वहाँ पे सॉफ्टवेयर को आप किस तरह से यूज़ करेंगे। यहाँ पे देखिए सभी दिशा निर्देश दिए हुए हैं, रोल नंबर डालनी है, डेट ऑफ बर्थ डालते हैं आप लॉगिन कर पाएंगे। और बाकी यहाँ पे इस तरह से आपको इंटरफेस वहाँ पे मिलेगा, देखिए आप। और यहाँ पे अंग्रेजी के लिए भी आपको दिया हुआ है, देखिए कोरियर न्यू फ़ॉन्ट, और इंग्लिश में तो सभी फ़ॉन्ट एक समान ही होते हैं, बस हिंदी का आप ध्यान रखिए डेवलस 10 के अंदर आपको करनी है। और दोस्तों ये देखिए आपका फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आ जाता है 2019 में जुलाई में। यहाँ पे देखिए सभी के रोल नंबर्स यहाँ पे दिए हुए रहते हैं और नीचे कट ऑफ दी हुई है। फाइनल कट ऑफ की अपन बात कर लेते हैं। जनरली कट ऑफ जो गई थी 69.2308, तो देखिए आप 66.90 थी जो आपका फर्स्ट फेज की कट ऑफ थी। उसमें से इतने नंबर बढ़ गए हैं टाइपिंग के लिए, क्योंकि टाइपिंग में जो है नंबर नहीं मिलते हैं, केवल क्वालिफाइंग देता है, इसलिए इतनी कट ऑफ ही बढ़ पाई है। यहाँ पे देखिए फ़ीमेल की भी बराबर ही गई है, जनरल मेल और फीमेल में। और अदर कैटेगरीज की आप देख लीजिए, यहाँ पे एससी की 62, फीमेल में 58, एसटी की यहाँ पे जनरल में 55 एंड फीमेल की 51 गई है। ओबीसी की 67 गई है मेल में, 66 फीमेल में, एमबीसी की 62 और 56 जो है फीमेल में। शहरिया अवेलेबल नहीं था। और नीचे जो है यहाँ पे नॉन टीएसपीआई की भी दी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आरएसएसबी द्वारा जो आईए की भर्ती कराई गई थी 2018 में, उसकी संपूर्ण जानकारी दे दी है। और इसी पैटर्न पे आपके जो इस बार भर्ती आएगी वो भी होने वाली है, तो आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। और हाँ, एक पिछली वीडियो में बहुत क्वेश्चन ये भी आ रहा था कि कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, मेनली राजस्थान जीके के लिए आ रहा था। तो नीचे मैंने आपको एक लिंक दिया है अमेजोन का, वहाँ पर मैंने लिस्ट आउट कर दी है सभी बुक्स। तो उन बुक्स को आप प्रीफर कर सकते हैं राजस्थान जीके की तैयारी के लिए। तो वहाँ पे जाके आप देख लीजिए, आपके नियर बाई शॉप पे मिलती है तो वहाँ से ले लीजिए, या फिर अमेजोन से ही ऑर्डर करके उनको पढ़ लीजिए। अब बात करते हैं अपन जो विद्युत विभाग के अंदर आईए की भर्ती है, उसकी एक बार शॉर्ट में देख लेते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी भर्ती आने वाली है। तो दोस्तों ये है विद्युत विभाग का नोटिफिकेशन, और इसकी भर्ती भी 2018 के अंदर ही आई थी आईए की। यहाँ पे देखिए इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट्स, और इसमें देखिए 5 कंपनीज होती है विद्युत विभाग के अंदर जिनमें की वैकेंसी आती है। पिछली बार ऐसा था कि आप किसी एक ही कंपनी में अप्लाई कर सकते थे, लेकिन इस बार आप प्रेफरेंस के हिसाब से किसी भी कंपनी में आपको पोस्टिंग मिल सकती है। इसका वीडियो मैंने बनाया था कि आईए की वैकेंसी भी आएगी, तो यहाँ पे लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसी इस साल आ सकती है किस कंपनी के अंदर। तो अपन इसकी बात कर लेते हैं, इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन, क्या इसमें सिलेबस रहेगा, सभी चीज़ें देखिए। यहाँ पे अपन नंबर ऑफ पोस्ट देख लेते हैं। टोटल आपकी थी वो 296 थी, और कंपनीज वाइज और कैटेगरी वाइज आप पॉज करके देख लीजिए। सैलरी आपकी वही आईए जो आरएसएसबी बोर्ड का रहा था उसी के हिसाब से L8, और मिनिमम आपके 26,300, और जो आपके जो प्रोबेशन पीरियड होता है उसमें आपको ये सैलरी मिलेगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो वही है आपके कि बीटेक होना चाहिए इन स्ट्रीम्स के अंदर। साथ ही साथ आपके पास कोई भी पॉलिटेक्निक के हो, या फिर आपके पास 3 साल का जो BCA का कोर्स होता है वो भी आप कर सकते हैं। और उसी के साथ अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है और साथ ही साथ आपके पास हाई लेवल का है इनके अंदर सर्टिफिकेट या डिप्लोमा, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको डोएक वाला भी है, आपके ग्रेजुएशन के साथ होने चाहिए लेकिन ये सभी। और साथ ही साथ अगर आपके पास ग्रेजुएशन के साथ DPCS और कोपा का भी है तो कर सकते हैं। और इसमें भी आपकी स्पीड जो है 20 वर्ड पर मिनट हिंदी और इंग्लिश दोनों में मांगी गई है। एज लिमिट की बात करते हैं दोस्तों, मिनिमम 21 साल से लेके मैक्सिमम 40 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं सिलेबस की। यहाँ पे देखिए आईए का दिया हुआ है जिसमें कि आपके 2 फेज होते हैं, जैसे आरएसएसबी बोर्ड का था। पहले फेज में आपके रिटर्न एग्जाम होता है, लेकिन यहाँ पे जो है वो आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा, लेकिन वो ऑनलाइन होता है, क्योंकि इस एग्ज़ाम को जो है IBPS ने करवाया था। और ये श्योर नहीं कि इस बार विद्युत विभाग का यही एग्ज़ाम का सिलेबस रहे, क्योंकि वो एजेंसीज़ को देते हैं एग्ज़ाम करवाने के लिए। पिछली बार IBPS को दिया, अगर इस बार भी IBPS को देते हैं तो हो सकता है आपका यही सिलेबस रहे, अदरवाइज सिलेबस में चेंजेस भी हो सकते हैं। तो मैं इसलिए इसको शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि इसमें चेंजेस होने की संभावना ज़्यादा है। तो इसमें फेज़ फर्स्ट के अंदर आपके जो रिटर्न एग्ज़ाम होता है उसमें भी 2 पार्ट होते हैं।
इसमें पार्ट 1 में आपके 60% वेटेज रहता है, जो आपका उसमें सिलेबस था लगभग वही है, आप पॉज करके रीड कर लीजिए। और जो पार्ट बी होता है उसमें आपकी रीजनिंग, मैथ, जीके, हिंदी, इंग्लिश आती है, जो 40% वेटेज रखती है। और ये आपका रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश, मैथ का यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है। और फेज़ 2 में आपके 15-15 मिनट की 20 वर्ड पीएम पे आपकी टाइपिंग होती है, जैसे उसमें हुई थी आपके आरएसएसबी बोर्ड में। तो बस दोस्तों यही डिटेल्स है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा और इसको सभी के साथ शेयर भी कर दीजिए। और इसके अलावा कोई भी डाउट बचा है तो नीचे कमेंट में आप लिख दीजिएगा, और जो लिंक्स दिए हुए हैं वहाँ से PDF डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।